साथियों, हमारे यहाँ वैसे बहुत कुछ है यहाँ पहाड़ों में। और पहाड़ों में एक्चुअली में जब हम लोग पहाड़ों की बात करते हैं तो ख़ासकर हमारे यहाँ पर हर मौसम के हर फल, हर सब्ज़ी वगैरह जो भी मतलब खान पान हमारे यहाँ पहाड़ों की ठंडी हवा, वातावरण, शुद्ध वातावरण और यहाँ के टॉप टॉप एरिया अच्छा और बड़े बड़े पहाड़, झरने, नदी, हर वो चीज़ है यहाँ पर जो इंसान अपनी सुकून के लिए ढूंढता है। और ख़ासकर ज़िम्मेदार कौन है, गलती किसकी है? हम लोग एक किसी व्यक्ति को सपोर्ट करते हैं और सपोर्ट करने के बाद हम कहते हैं कि भैया विधायक जी को सपोर्ट करो। तो एक्चुअली में क्या है, वो जब पद पर आ जाते हैं तो उन्हें हल्द्वानी या किसी प्लेन्स एरिया में, देहरादून, जहाँ उनको अच्छा लगे तो प्लेन्स एरिया की तरफ भाग जाते हैं और हमारे पहाड़ों की वो बात करते हैं। बड़े बड़े कि पहाड़, हमारे पर्वतीय स्थल जो है हमारे यहाँ से बहुत अच्छी चीज़ें हैं हमारे, जो कि मेरा कहना यही है कि हम जब पर्वत है तभी प्लेन्स भी है। और पर्वतों से जो है हमारे यहाँ से क्या कहते हैं, जब यहाँ से ठंडी ठंडी हवाएं जो हैं हमारे यहाँ, शुद्ध वातावरण जब मिलता है तो बात पब्लिक के सामने जो बातें करते हैं कि मतलब पहाड़ों में हम इतने डेवलपमेंट करेंगे, ऐसा करेंगे, वैसा करेंगे। तो मेरा मानना यही है कि यहाँ पर पद में आते ही वो उनका रूप बदल जाता है और उनकी जो है नज़रिया भी बदल जाता है। तो ये साथियों, हमारे यहाँ पर एक्चुअल में बहुत कुछ है, यहाँ पर बहुत ज़्यादा मतलब इंसान को सुकून करने वाली बात है। तो मैं कहता हूँ करोड़ों रुपए खर्च करके आपको वो सुकून वहाँ नहीं मिल सकता है और इस जगह पर आपको वो सुकून बिना पैसे खर्च करे मिल सकता है। साथियों, जैसे ये है अभी, इसमें ये नदी है हमारे यहाँ से, मैं यहाँ पर का व्यू आपको दिखा रहा हूँ अभी जो है। तो ये इतना अभी क्लियरिटी दिख रहा है, ये नदी है साथियों, यहाँ से पूरा ऊपर तक वहाँ तक नदी है। अब सुबह सुबह आप देखेंगे इस नदी को, यहाँ से जो है पूरा बादल छाए रहेंगे नीचे से ऊपर तक, इनका कुछ नज़रिए कुछ मतलब दृश्य कुछ और ही बना रहेगा। तो इस तरीके के हैं ये छोटे छोटे घर हैं, मैं जूम करके आपको दिखाना चाहूँगा। तो ये है साथियों, यहाँ से ये इस तरीके से है, ये है जो नदी के किनारे रहने वाले जो गांव के लोग हैं, ये यहाँ रहते हैं। और ये नदी ऊपर सरयू नदी है साथियों। तो क्या कहते हैं, ये इतना अच्छा हमारे टॉप की एरिया है, हमारे यहाँ टॉप के बड़े बड़े पहाड़ हैं, अच्छे अच्छे झरने हैं, काफ़ी कुछ है यहाँ पर। लेकिन यहाँ तक की नज़र जो है किसी का भी यहाँ तक पहुँच नहीं पाता है। तो साथियों ये है। तो एक्चुअली क्या है कि साथियों, हम जो है अपने पहाड़ और अपने क्या कहते हैं यहाँ देवभूमि और अपने पहाड़ों की हम जो है बातें करते हैं हमेशा, और यही अपने पहाड़ की एक्चुअली सच्चाई हम लोग सामने लेकर आते हैं। और असलियत यही है कि जो ग्रामीण क्षेत्र होते हैं, ग्रामीण क्षेत्रों में कभी किसी की नज़र नहीं होती है, ना ही कभी कोई बात करते हैं। और मैं तो ये कहना चाहूँगा, हमारे यहाँ शहरी इलाकों में जो है जहाँ पर ज़्यादा आबादी वाली जगह है, जहाँ पे लोग ज़्यादातर रहते हैं, तो मैं सिटी एरिया में, तो वहाँ पर अभी डेवलप नहीं है। तो हम ग्रामीण इलाकों पर कहाँ पहुँचेंगे ये लोग? तो यही है। तो इनका नज़रिया ग्रामीण इलाकों में भी पहुंचना बहुत ज़रूरी है। तो मेरा कहना यही है, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि हर किसी के कानों में ये बात जाए, ये आवाज़ जाए, और हमारे पहाड़ों की आवाज़ हर उस नेता के कानों तक जाए। और इलेक्शन आने वाले हैं 2027 में, तो उससे पहले कि यहाँ पर कुछ अच्छे कार्य हो, अच्छे काम हो, तो यही उम्मीद मैं रखता हूँ अपने पहाड़ों के लिए, अपने क्षेत्र के लिए, अपने क्षेत्र के लोगों के लिए। साथियों, नमस्कार गाइज, मैं डोभाल, और एक बार फिर से डोभाल ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर में आपका फिर सारा स्वागत है। तो साथियों, अभी जो है मेरे पास मशीन है और अभी जो है मैंने घास कटाई चल रही है और घास अब तक कटा नहीं है। और एक्चुअली लास्ट सितंबर से मैंने शुरू कर दिया था घास काटना, तो लगातार 2 महीने हो चुके हैं और अब भी काम पूरा नहीं हो पाया है। और इतना संघर्ष है यहाँ पहाड़ों में, क्योंकि हमारे बुज़ुर्ग कहा करते थे कि अगर पहाड़ में रहना है तो पहाड़ जैसा बनना है। तो एक्चुअली बिल्कुल सही बात है। और तो 2 महीने कंटिन्यू लगातार मशीन से घास काटना आसान काम नहीं होता है। और
अब भी जारी है और मैं भी घास काटने के लिए जा रहा हूँ। तो कुछ अच्छा सा व्यू बना था यहाँ से, तो मेरे दिमाग में आया कि आज आपके लिए एक छोटा सा वीडियो क्लिक मैं आपके लिए तैयार करूँ। तो साथियों, अभी कपड़े भी काफ़ी ठीक नहीं है, जो है अभी चलो ठीक है, और इसी स्थिति में मैं आपके लिए एक वीडियो लेके आना चाह रहा था आज। तो काफ़ी दिन हो गए थे और वीडियो मैं आपके लिए नहीं लेके आ पा रहा था। तो साथियों, यहाँ पर एक्चुअली तो अब जो है ये घास का काम चल रहा है और घास का भी काम पूर्ण नहीं हो पाया है। तो ये तो मैं आपको बता चुका हूँ। अब मौसम जो है अगस्त के बाद अगस्त सितंबर तक जो है मौसम फ़िलहाल ठीक भी नहीं था और बारिश काफ़ी ज़्यादा हो रही थी। अब जो है तब से बारिश का कोई नाम नहीं है, दूर दूर तक कहीं बारिश का कोई नाम नहीं है। मौसम बिल्कुल इतना क्लियर है, बिल्कुल साफ़ मौसम है, कहीं पर कोई बादल नहीं है। और यहाँ देखिए आप, ये है साथियों, नीचे बादलों का पूरा ढेर लगा हुआ है और यानी मतलब ऊपर पूरा धूप है साथियों। यहाँ धूप है बिल्कुल, सूर्य के सूरज आप देख पा रहे होंगे, और नीचे जो है पूरा बादल लगा हुआ है। और ये बादल कारण इसलिए लगा हुआ है क्योंकि ये है सरयू नदी साथियों। तो यहाँ पर सरयू नदी का जो नीचे जो गांव रहते हैं, नदी के किनारे वाले गांव, तो वहाँ पर एक्चुअली ये गंगा जी की वजह से, सरयू नदी की वजह से, तो यहाँ पर जो है बादल, पानी के जो वाष्प होता है, भाप होता है, तो उसकी वजह से ये पूरा जो नदी के ऊपर वाला भाग है, नदी के एरिया वाले भाग में, वहाँ पर जो है ये बादल इस तरीके से लगा हुआ है। तो वैसे अपने आप में एक अद्भुत दृश्य है, काफ़ी अच्छा दृश्य है, अपने आप में काफ़ी अच्छा व्यू है। तो ये यहाँ पर ये जंगल है पूरा, ये जंगल का एरिया है और यहाँ तक बादल पूरे आए हुए हैं। और जहाँ तक आपको नदी दिख रही होगी वहाँ तक पूरा ये जो है क्या कहते हैं, पूरा ये बादल है। नदी के चारों तरफ नदी को घेर के रखा हुआ है, नदी दिखाई नहीं दे रही है और नदी की आप आवाज़ सुन रहे होंगे हल्की। तो ये यहाँ से इस तरीके से है साथियों। तो साथियों यही है, काफ़ी व्यस्त हूँ और मैं वीडियो आपके लिए नहीं लेके आ पा रहा हूँ। तो जैसा भी टूटा फूटा आपके सामने आपके लिए लेके आऊँगा ज़रूर, ये मैं आपसे प्रॉमिस करता हूँ। और उसमें आपके लिए कुछ सीख भी होगी और जो कार्य हम करते हैं उससे भी मैं आपको रूबरू करवाऊँगा। और अभी आने वाले 1-2 दिन में मैं आपके लिए और मतलब इस तरीके का वीडियो लेके आते रहूँगा, बेहतर से बेहतर वीडियो लाऊँगा। तो साथियों, और मैं आपके लिए एक वीडियो, हमारे जो पहाड़ हैं, तो पहाड़ों में पहाड़ की मतलब दूर दराज की जो स्थिति है वो उससे भी मैं आपको रूबरू करवाऊँगा कि आखिर शहरों की बात तो हर कोई करता है, गांव की और ग्रामीण इलाकों की बात कभी किसी के मन में, किसी के ज़ुबान पे रहती नहीं है। कोई भी बड़े सेलिब्रिटी हो या फिर कोई भी बड़े राजनीति लोग विशेषज्ञ हो, तो कभी गांव या फिर ग्रामीण क्षेत्र का जो है विकास की बात कभी करते नहीं हैं। हालांकि मैं इस पे दोबारा चर्चा करूंगा और इसके लिए मैं एक नई वीडियो आपके सामने लेकर आऊँगा। बिल्कुल जो है संक्षिप्त में मैं आपसे इस विषय पर बात करूंगा। तो अभी के लिए साथियों इतना ही है। और ये व्यू है हमारे यहाँ का, मैंने आपको दिखाई रखा है। अभी यहाँ से क्लियरिटी पूरा दिख नहीं पा रहा है, तो काफ़ी अच्छा है। तो यही है साथियों आज का एक छोटा सा मेरे लिए पास और मेरी जानकारी में और मेरे विषय में। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट्स अवश्य कीजिएगा और शेयर ज़्यादा से ज़्यादा कीजिएगा दोस्तों। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार साथियों।